रात के अंधेरे में तीन छोटे चूजे खेत में रास्ता भटक गए। हवा सरसर आई, पेड़ों से अजीब सी आवाजें आने लगी। चूजे डर से कांप उठे। एक पुरानी टूटी हुई हवेली दिखी। चूजों ने डरते हुए अंदर शरण ली। जैसे ही दरवाजा बंद हुआ, अंदर सब कुछ अजीब सा लगने लगा, जैसे कोई देख रहा हो। अचानक परछाई सी कोई चीज हवा में तैरती आई और चूजों के पास पहुंच गई। उसी समय शेरू पप्पी वहां पहुंचा और डर के बावजूद हवेली में घुस गया। शेरू ने चूजों को अपने पीछे छुपाया और भूतिया परछाई से लड़ पड़ा। सुबह होते ही भूत गायब हो गया। शेरू की बहादुरी से चूजे बच गए।